गांव में एक मुर्गा था। रोज सुबह 5 बजे बांग देता। एक दिन उसकी बीवी मुर्गी ने कहा, कभी छुट्टी ले लिया कर, रोज रोज कौन उठता है इतनी जल्दी। मुर्गा बोला, अगर मैं एक दिन बांग देना भूल गया तो लोग अलार्म लगा लेंगे, फिर मेरी नौकरी चली जाएगी। अगले दिन मुर्गा सोता रह गया। गांव में सन्नाटा था। तभी एक बच्चा बोला, मम्मी, मुर्गा बांग नहीं दे रहा, क्या वो वर्क फ्रॉम होम कर रहा है? सीख, आजकल मुर्गे भी जॉब सिक्योरिटी को लेकर टेंशन में हैं।